दादाजी, यह बाग किसने बनवाया है? भैया, यह बाग राजा जनक ने बड़े सुगंध से बनाया। दादाजी, सच पूछूं तो शहर का आनंद अभी आ रहा है। भैया लक्ष्मण, वह देखिए, सामने से कोई सुंदरियां आ रही है। हमें यहाँ से कहीं आगे चले जाना चाहिए। आइए भ्राताजी, इन पेड़ों के पीछे छिप जाए और यहाँ से देखा जाए कि ये सहेलियां इस बाग में क्या काम करती है। चलो बहन, आप गौरी मैया का पूजन करें और आप पूजा के लिए थोड़ा फूल ले आओ।
कहो बहन क्या बात है। ईश्वर करे इन्हीं के गले में ये माला पहनाए। चल हट पागल। मुझे ज्यादा तंग ना करें। हाँ हाँ सच तो कह रही हो। इनके रंग में भंग न करो। प्यारी सखी सच सच बतलाओ, मुझे इनमें कुछ मौनी दिखाई दे रही है। हे मेरी प्यारी सिया, दिल दे मेरा हिल गया उस चांदनी को देखकर, बस चांदना सा खिल गया। हे सीता, तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। बहन अब हमारा यहाँ पर आखिरी मिलन है और कभी हम इस बाग में एक साथ नहीं आएंगे। अपना मिलन हम कटी पागा।
चलो बहना, अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। भ्राता जी, हमको यहीं पे देर हो गई है। हमें फूल तोड़कर यहाँ से जल्दी जाना चाहिए, क्योंकि गुरुजी नाराज हो जाएंगे। मंत्री जी, सब राजाओं के लिए बैठने का और जलपान का प्रबंध होना चाहिए। जो आज्ञा हो महाराज। सारा प्रबंध पहले से हो चुका है। देश विदेश के तमाम मंत्री महामंत्री, राजा महाराजा को मिथिला नरेश जनक महाराज की ओर से
आपको संदेश मिला होगा कि आज मिथिला में माँ सीता का स्वयंवर रचा जा रहा है। आप हमें अपने अहम भूमिका के लिए मंच पर एक एक करके आएंगे। मुड़ा मुड़ा ये राजा और तमाम जितने भी राजा आएंगे। गोटपान रेस अपील रहा हाजिर हो। हेलो आपका नाम है? ढेंगू ढेंगरू कहाँ बटे कुंडावट है कब क्या कर कौन दोनों कहाँ क्या बनेगा? सीधा खाती सीधा साथ बाद माहौल में गड़बड़ स्वयं पर कोई गड़बड़ विश्ववान पापा नु गाजर पापा नु गाजर अक्षित कौन भाई ना चेंज कर दिया देखो नाक छाप ले भाई एक फिट को तो एक छाती 5 इंच लंबाई बात हुई है तो अब तो ले बोलियो ना आप छाम लेना तो मेरे काम में ध्यान दो ना एक बार में मैं देखना चाहिए तो पूर्वा नहीं हो पर छाती कौन है कहाँ बैठी गई चलो भोजन भोजन और सिक्के लोग रे ना उठे वन टेन कमर फुटे डा हो हां बा वन टेन हां वे रोटी ठीक मामा बा गोरू हालो भीतर करी भीतर करी दजार कोन हो रोटी मार अरे अबला नो सुना ना 5 अंक लाइन तो कुछ बोर्डिंग कर गए कुछ बोर्डिंग करी ब्लैक बोर्डिंग करी व्हाइट बोर्डिंग करी ब्लैक बोर्ड 5 आवाज ब्लैक बोर्ड करके अच्छा ब्लैक बोर्ड की ना दो तने तो हैंड बोर्डिंग करी मुई व्हाइट बोर्ड की करी का लिया मेरा यार उठाना कितनी बार पढ़ते थे चलाना उठाना हाँ सगुन तो मतलब सके ना आ जाए क्या ले गुड़िया और लाना और ना मतलब कूद वाला कर हाँ सही मरी तुम्हें सोचता दोनों सोचे तेरे माँ तो बोल रही जीजा हमारे को विजय बड़ी हूँ बोनो ताकि को रो बनी आ चलो चल फिर सजा में आजा भाई माया नगरी के गाड़ी लगाई क्या बोला क्या लगाई बाजरी करी क्या बोला बाजरी अच्छा टका ले धनुष तोड़ना तुमको तो धनुष तोड़ो इधर भी अंदर
ऐसे ऐसा बड़े मारे बेल्ट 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 को दे दे, बेल्ट को दे दे। गोरे छोड़ दे फटाफट वार दे की नको रे छोडी खाली गाडा गोरा हा गोरा याला म्हणतो मागी ना मंच मध्ये चौकान चौल जण ना चौल बाय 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 अच्छा आई को कोची जाल का को क्या कर गोरे बड़े बेटे सूर्य बेटे कि सूर्य पानी बेटे तुझे पानी बेटी का डोंगो करे चाल करना न्यू गोरा कति फोटो काटेर तीन डोंगो को यूज सबले भाइ को लेट भाइ को हर यूज अच्छा तपाईँ तो खाएंगे जहाँ आता है मुझे जंगली मुई तो दार पी जा तू हाँ ना जुदा नहीं करार कूदे तो कसम कर दे क्या करो कूद तो सो कर दिया कौन तो कूद देता और एक शीट पे 10 चल गुंडू बल करना तू गुंडू बल करना चल करो हाँ भाई डीलर के लीडर ये रहा क्या करे आज नंबर ना बेटी जिथे आवडतो आहे बोला तेणू मी राणा जाता क्या बोला मुंह चको दे आता करणार ते सोडून गोचाटी मैं छोड़ ना दिलं नंतर जातात ना ना विचार घे बोलने का आहे ग्रो गोचाटी छोड़ो ना बता अच्छा छोड़ो ना एक तो छोड़े ना तनी बता पहले से जाओ ना और यानी टाटी नाला कौन से जार में उसे नाना मिस हाँ कैसा आको देखा ही हमारा पानी खाएंगे दुई पुलटा चढ़ गया भाई पूरी ठेके वो अपनी सी आड़ घुटू आठ को फुटा अब एक कपड़ा किचन करे तो आड़ गए ठीक है लंगनी उठे सकता तू राती कान सर मुदा सोते युगोर भी के तो राती एक बार का तू सजाली उठाएगी ना जब और सोऊंगी तो ना सजाली उठाएगी ना तो पास उठाई वो ठान पड़ा था लोटा उठा दो ऊपर परे आधार कार्ड बदला पहिला आधार कार्ड लेखा बोर्ड कार्ड होता है आधार कार्ड इच्छा कब है चौका 22 नंबर की माँ थी सुन चौका बनाई अब 2 रुपए की पर ये दिले को थे गिन जा एक बार देख जा 22 ये बस 60 की 60 अच्छा यू काली को हम पड़ती में रखे ना कि तू काण कौन ले तो तू पर तू बात नहीं तू आप रुपदान बोल तू का वन पड़ तू नो ये मतलब और पाले सुला को देखना ना मुझे क्यों पर 22 अबे ये वाली क्यों ब्रिज पाल हमारे हमारे कंपनी बीजपाल कंपनी को हां तो बीजपाल तेरा दिखने ना ना वो तो ने कहां है मानी कांडा क्या का कांडा का आज अगर आदि योगी अब कुछ ना एक दांत के दुकान हाँ 320 दान
ये देख डॉलर नहीं 320 नंबर 25 दांत होते जीरो वाटत जाणी 320 दांत मोटर में देख उधर आना नहीं कोण पोर राहून दे छुरे जरा आयरा मास्टर नवगा पण सारा नाही भाजी गॅस काय तर कम से कम आपण म्हणा भुंगे भाई बना बिनू भाई बना अनिल बना बिशन बना जो असले नाही मला एक दिन बना दे हां कांगी डोर मत रिंगाय को आने नो का कर मेनू ना कोई फोन नहीं बेला नो बिना नो मेनू कितना किरा ठीक है तो रात तुमची बात तुम्ही किसी एक जुमा लोड का है कोण होगे बोलो जवान नहीं ये पचड़ करो ये पचड़ करे हां ये कोई देव कोई एक बार बोल की ना गोटाई मैं बोटी होता वो नकी ये कुछ और रट मार के देव कोई होगा तू 10 रुपए कर दे कर जरा ये बात पुलिसमैन 10 रुपए बेटा फटाफट चलो भाई को फेल करा दो रिटर्न कर देगा हम वो नको हां जय सगर कर लेंगे छोकरे हर एक काम को दुनिया में कौन न जाने रावण के नाम को जय सगर अभी देखिए रणभर में यहाँ दर्द उठाता हूँ कर भंग से सही सीता को लेकर जाता हूँ बस इससे मालूम होता है तू इज्जत गवाएगा बट बट कर बातें करेगा वह नहीं प्रशंसा पाएगा अरे बड़ा सर मैं अभी जाता हूँ पल भर में उठाता हूँ 10-50 उखाड़ू ना मगर के सागर में बीज बनाता हूँ अच्छा मैं देखता हूँ कि तू कैसे धनुष तोड़ता है और कैसे मेरे नगर को पहुंचता है खबरदार गुरु का धनुष उठाता है
इतने राजाओं के सामने गुरु का अपमान करता है। अरे रावण, हे रावण, अरे रावण, तुम्हारी कन्या कुंभवती को दंड हर जा रहे हैं। हे रावण, कुंभकर्ण सोया है और मेघनाथ तपस्या में लीन है। रावण, तुम जल्दी लंका पहुंचो। रावण, हाय हाय, मैं तो बड़ी भूल कर बैठा। अरे मैंने तो बहुत बड़ी भूल की है। जो स्वयंवर में आया हूँ, मुझे किसी रक्त आवश्यक काम से जाना है, इसलिए अभी जाना हो। मगर सीधा याद रखना, यद्यपि मैंने स्वयं में ना जीत सका, लेकिन एक बार अवश्य जीतूंगा। Thank you.